तो दोस्तों स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि ये हेवेल्स का एक एडजस्ट फैन है जो कि किचन में लगता है या फिर कहीं भी लगा सकते हैं आप, पर ज़्यादातर किचन में लगता है। तो मैं इसको देखने वाले खोल करके क्या दिक्कत है, इसका मेरे पास बनने के लिए आया हुआ है। तो इसको हम खोल के देखते हैं क्या दिक्कत है। कस्टमर का कहना था कि इसका बॉडी से जो है महकने का बू आया और थोड़ा सा धुआं भी आया था। तो हमको जैसे ही बुलाया हम गए वहाँ पे, और वहाँ जाने के बाद उसका चार्ज भी लिए। घर जाने का चार्ज अलग से लेते दोस्तों। वो चार्ज लेने के बाद वापस आ गए हम इसको लेकर के अपना जहाँ पे अपना रिपेयरिंग कर सेटअप किए घर पे। और घर पे ही थोड़ा बहुत रिपेयरिंग करते हैं। ज़्यादातर हम वहीं साइड पे ही कर देते हैं अगर हल्का फुल्का कोई तरह का दिक्कत रहा तो। लेकिन ज़्यादा दिक्कत होने के कारण मैं घर पे लेके आता हूँ उसको और यहीं पे ठीक करता हूँ। तो देखिए हमारे साथ बने रहिए वीडियो का लास्ट तक। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो का लास्ट तक और देखिए कि कैसे हम इसको, क्या दिक्कत है इसमें, हम देखते हैं खोल करके इसको।